बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए हम सब जानते हैं कि पानी के कितने नाम होते हैं। पानी ऊपर को उठे तो भाप, ऊपर से गिरे तो बारिश, जमकर गिरे तो ओले, गिर के जमे तो बर्फ़, फूल पर गिरे तो शबनम, फूल से निकले तो अर्क, आँख से निकले तो अश्क, बहे तो दरिया, कदम इस्माइल से निकले तो ज़मज़म, नबी रहमत के हाथों से पी ले तो कौसर। अल्लाह हम सब को अपनी कुदरत पहचानने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम।